We're back in Nard once again. If I remember correctly, we were here in January of this year. And this is a JK PNP convention, as you can probably tell from earlier videos. Perhaps one of the tallest minarets in AJK, if not the tallest. These guys are revving up for the rally. ਅਸਤਾਜੀ ਆਪਣਾ ਸੁਰੱਖਿਆ ਪੂਰੇ ਜਾਣ ਦੇ ਸਕਿਆ ਗਾੜੇ ਦਾ ਨਾਮ ਕਰ ਦੇ ਜਾ ਮੈਂ ਪੋਰਟਾ ਦੇ ਦੇਣਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ
ਉੱਪਰ ਆ ਜਾਓ ਜੀ। ਭਾਰੇ ਪੁੱਜ ਪਾਉਣਾ ਜੀ ਕਾਰ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਪਿੱਛਾ ਜਾਣ ਨਾ ਥੋੜਾ ਵੱਖਰਾ ਰੱਖੋ ਥੋੜਾ ਪਿੱਛਾ ਰਹੋ ਤਰਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੋਕ
تحفظ ابو تريا موٹر سائیکل کو تريا موٹر سائیکل لگا چل چل تو ریوارڈ رو اپنا حق لے گی اور انشاءاللہ ہر خرد میں لے گی کیونکہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں جے کے پی این پی کا مظاہرہ اور یہ عوام جان چکی ہے یہ تمام جو تمام جو چور ہیں جو لٹیرے ہیں وہ بے نقاب ہوں گے آج ان کے پول کھلیں گے نزدیک ہونا دائرہ بڑھانا نزدیک ہو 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 نزدیک
ਤਰਾ ਤਰਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤਰਾ ਤਰਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੈਣੀ ਲਓ ਸੀ ਤਰਾ ਤਰਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨਾਲ ਇੱਧਰ ਕੱਠੇ ਜੇ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ
ਸ਼ਕੀਲੇ ਪੋੜੇ ਪੋੜੇ ਲਾਈ ਦੋ ਸਿਰਕਟ ਵੀ ਜੀ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਦੂਰ ਕਾ ਹੈ ਪੈਗਾਮ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ
ਕਿਸਾਨੋਂ ਮੈਂ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਤੂਫਾਨੋਂ ਮੈਂ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਗਲਗਤ ਕੀ ਚੱਟਾਨੋਂ ਮੈਂ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਸਾਲਮ ਕੇ ਐਵਾਨੋਂ ਮੈਂ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਸਾਲਮ ਕੇ ਐਵਾਨੋਂ ਮੈਂ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਸਾਲਮ ਕੇ ਐਵਾਨੋਂ ਮੈਂ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਮੇਰਾ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਨਾੜ ਕਾ ਹੈ ਪੈਗਾਮ ਇਨਕਲਾਬ ਹਮ ਜੀਤ ਕੇ ਰਹਿ ਗਏ ਆਜ਼ਾਦੀ ਹਮ ਜੀਤ ਕੇ ਰਹਿ ਗਏ
आजादी, हम दो भी मांगे आजादी, ये हाथ का हमारा आजादी, ये हाथ का हमारा आजादी, ये हाथ का हमारा आजादी, हम जीत के लेंगे आजादी, उस पार भी लेंगे आजादी, इस पार भी लेंगे आजादी, ये हाथ का हमारा आजादी, ये हाथ का हमारा आजादी, कलम से लेंगे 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 आजादी, महंगाई से लेंगे आजादी, महंगाई से लेंगे आजादी, अपना से लेंगे आजादी, अपना से लेंगे आजादी, अपना से लेंगे आजादी, मेरे से लेंगे आजादी, मेरे से लेंगे आजादी, दौलत से लेंगे आजादी, दौलत से लेंगे आजादी, दौलत से लेंगे आजादी, बादल से लेंगे आजादी, इंडिया से लेंगे आजादी, पाकिस्तान से लेंगे आजादी, पाकिस्तान से लेंगे आजादी, इंडिया से लेंगे आजादी, पाकिस्तान से लेंगे आजादी, पाकिस्तान से लेंगे आजादी, इंडिया से लेंगे आजादी, हे हक हमारा आजादी, हे हक हमारा आजादी, हिंदुस्तान का नारा आजादी, हिंदुस्तान का नारा आजादी, लब पे सजा है आजादी, लब पे सजा है आजादी, नाम प्यारा आजादी, नाम प्यारा आजादी, हिंदुस्तान का नारा आजादी, मजदूर का नारा आजादी, तुलबा का नारा आजादी, तुलबा का नारा आजादी, बीएनपी का नारा आजादी, बीएनपी का नारा आजादी, मां से पूछा आजादी, ममता बोली आजादी, बहन से पूछा आजादी, अंचल बोला आजादी, श्रीनगर से पूछा आजादी, जम्मू बोला आजादी, गिलगित से पूछा आजादी, मीरपुर बोला आजादी, ए हक हमारा आजादी, क्या चाहते आजादी, ਸਾਰੇ ਸਪੀਕਰ ਚਾਹੋ ਸਾਰੇ ਬੋਲ ਚੇਅਰ ਬੋਲ ਸਾਰੇ ਦਾ ਪੈਦਾ ਕਾਜ਼ਰਾ ਕਰੋ
کتنا پیارا گانا ہے آزادی کے متوازوں کا, کشمیر کا درد آزادہ ہے, کشمیر کے رہنے والوں کا تنیم ہوئی موسٹ بیوٹیفل, تنیم ہوئی موسٹ بینیفیشل, تنیم ہوئی موسٹ گریٹ, تنیم ہوئی موسٹ مرسیفل. That name is Allah. Assalamu alaikum. Me and all of heart belong to this region. First of all, I request Chief Guest, ex-president of Mirpur Bar Zulfiqar Ahmed Advocate, please come on the stage. With the pardon of the claps. Mr. Aslam Dafnor, please come here. And also, JKPNP President, Mr. Sajjad Inqilabi, belong to Kulandri district, please come on the stage. And also, I request Professor Nazir Anjam, please come on the stage with the bundle of the claps. The president of the NAR region, Mr. Gurrez Akhtar, please come on the stage. And also, General Secretary Nivid Raja, please come on the stage. And I also request Mr. Tafur Ahmed, President of District Kotli, I humbly request to come on the stage. And Chief Organizer of Azad Jammu and Kashmir, Mr. Asif Raja, please come on the stage. First of all, I am very thankful to all our chief guests and you people who come here, give us priority after your precious time. And I congratulate to JKPNP organizing committee which made this beautiful program. Being a Muslim, these are our traditions. When we start any type of celebration, any type of party, any type of ceremony, any type of function, we start with the name of Allah. So let's go in the streets of Medina Munawwara, and let's go in the cave of Hira, where Muhammad Arabi recited the first time Holy Quran. So I want to call Mr. Saqib Zarouf, come on the stage and recite the Holy Quran. Mr. Saqib Zarouf. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس, مالك الناس, إله الناس, من شر الوسواس الهماس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمنت بالله صدق الله العظيم.
جموں کشمیر سول سوسائٹی فار مسٹر تنویر کو ہمری ریکویسٹ کرتا ہوں اسٹیج پہ تشریف لائے مسٹر تنویر احمد. ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے میرے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. اور ان کی ثنا کا سلیقہ کہاں وہ شاہِ دو جہاں وہ کہاں میں کہاں رحمتِ دو جہاں حامیِ بے کساں شاہِ کون مکان وہ کہاں میں کہاں سرورِ سروراں رہبرِ رہبراں تاجدارِ شہاں وہ کہاں میں کہاں. ان کی خوشبو سے مہکے چمن در چمن تذکرے ان کے انجمن انجمن چاند کی چاندنی تاروں کی روشنی تجھے رخ سے آیا وہ کہاں میں کہاں. اس طرح کہاں سے کروں ابتدا ان کے اوصاف کی ہے کہاں انتہا ان کا رتبہ ہے کیا خود جانے خدا کیا کروں میں پیا وہ کہاں میں کہاں. وہ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا یہاں ان کے ہونے سے ہے سب کا نام و نشان یہ زمین و آسمان مکان لا مکان سارے ہیں ان کے مکان وہ کہاں میں کہاں. حقیقت کے پھول جب کریں گے تشریف لاتے ہیں ماجد اس سے پہلے میں جے کے پریزیڈنٹ یوسف نواز راجہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. مسٹر ہرک نواز راجہ گیا رسول اللہ وسلم گیا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم گیا محبوب اللہ. نبی کے نواسے حسین ابن حیدر نبھانے چلے السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلا علیکہ و اصحابک یا رحمت للعالمین. اللہ اکبر اللہ اکبر آبا آبا کپن گری ہو اللہ اکبر اللہ لڑکپن کا وعدہ نبھانے چلے سوئے کربلا وہ بہتر کو لے کر رضا خدا سر کٹانے چلے. نبی کے نواسے حسین بن حیدر لڑکپن کا وعدہ نبھانے چلے. وہ دل دل پہ دیکھو شہادت کی دھن میں چلے تیغ لے کر شیر خدا کی شیر خدا کی اکیلے بڑندے کی تڑپ اللہ اللہ اکیلے بڑندے کی تڑپ اللہ اللہ
लाइनों की हस्ती मिटाने चले नबी के नवासे हुसैन बने हैदर लड़कपन का वादा निभाने चले वो घर से निकल कर मदीने के बाहर खड़े कह रहे के जहरा के जानी जहरा के जानी लाइनों से कह दो के उम्मत की हादिर लाइनों से कह दो के उम्मत की हादिर हुसैन अपने घर को मिटाने चले कमरेड नकाश अहमद काशी जिले जनसक्षी जगह पीएनपी इस प्रोग्राम में आमद पर खुशामदीद कहता हूं और एनएसएफ के मर्कजी नायब सदर इसरार अहमद को दिल की आशा कर रही हूं से खुशामदीद कहता हूं क्योंकि ये बाजी खून की बाजी है ये बाजी तुम ही हारोगे हर घर से मुजाहिद निकलेगा तुम कितने मुजाहिद मारोगे तराने के लिए तशरीफ लाते हैं गाजी अमानुल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टेज पे बैठे हुए नासरीन व हाजरीन अस्सलाम अलैकुम तराना तो मैं आपको सुनाऊंगा लेकिन दो तीन मिनट आपके लूंगा असल में हमें ये बात समझने की जरूरत है कि जम्मू कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी के जो रहनुमा बैरिस्टर कुरबान अली खान साहब जिन्होंने इस पार्टी की बुनियाद जिस दौर में रखी और जिस परचम का इंतखाब किया जिस रास्ते का इंतखाब किया उस पर हमें थोड़ी सी गौर फिक्र की जरूरत है क्योंकि बैरिस्टर कुरबान अली खान ये समझते थे कि जो खेत जिन लोगों की मेहनत की मरूने मिन्नत सरसब्ज और शादाब होते हैं लहरा रहे होते हैं जब तक उनको जिंदगी की तमाम तर सहूलतें मयसर ना हो उस वक्त तक आज़ादी का तसव्वुर जो है ये जहालत पर मबनी है आज़ादी के तसव्वुर की जो इंतहाई जो दयानदारी से तजिया किया जाए कि आज़ादी की जो तसव्वुर है उसकी रूह ये है कि सरसब्ज जो खेत हैं वो जिनकी मेहनत की मरूने मिन्नत हैं उनको जिंदगी की तमाम तर सहूलतें हासिल होनी चाहिए इसी तरह दुनिया में जो कुछ भी जिन लोगों की मेहनत की मरूने मिन्नत मारते वजूद में आता है वो मकानों की शक्ल में हो कपड़ों की शक्ल में हो या किसी भी पैदावार की शक्ल में हो वो लोग खुशहाल तरह की जिंदगी बसर करें आज़ादी ये होती है चंद मौका प्रस्त कुर्तों के पास वफर दौलत हो ये जहालत और गुलामी की अलामत हो सकती है आज़ादी की नहीं और वो ऐसे आज़ादी के ख्वाब बुनते थे कि जो आवाम मेहनत कश है उनकी हकीकी मैनी में खुशहाली जो है ये बुनियादी जो आज़ादी है ना ये उसे को मंसूब करते थे उसे तो ये कैसे मुमकिन हो सकता था वो इसी पर ही हमारी रहनुमाई करते थे और हम लोगों को भी ये समझना चाहिए कि अगर दुनिया में लोगों को तालीम हासिल है सेहत की सहूलतें हासिल है रोजगार हासिल है तो वो किस तरह की जदोजहद के अमल से गुजरे हैं और किस तरह की उन्होंने क्यातें पैदा की हैं जो इन चीज़ों को मुमकिन बनाए हैं ये हमारे लिए इंतहाई अहमियत का सवाल है और इस सवाल को समझ कर ही हम उनका ख्वाब जो है वो पूरा कर सकते हैं तो इन्होंने मुझे तराने के लिए जो बनाया मैं समझता हूँ कि वही
चलते भी गए कहते भी गए आजादी के परवाने, जीना तो उसी का जीना है जो मरना वतन पे जाने। ऐ वतन हमको तेरी कसम, तेरी राहों में जा तक लुटा जाएंगे। ऐ वतन हमको तेरी कसम, तेरी राहों में जा तक लुटा जाएंगे। भूल क्या चीज है तेरे कदमों में हम, बीत अपने सरों की चढ़ा जाएंगे। ऐ वतन हमको तेरी कसम, जब शहीदों की मैयत उठे दूम से, देश वालों तुम आंसू बहाना पर मनाओ जो तुम जश्न आजादी का, उस घड़ी तुम हमें भूल जाना नहीं। लौट के आ सके ना जहां में तो क्या, याद बन के दिलों में तो आ जाएंगे। ऐ वतन हमको तेरी कसम, तेरी राहों में जा तक लुटा जाएंगे। भूल क्या चीज है तेरे कदमों में हम, बीत अपने सरों की चढ़ा जाएंगे। ऐ वतन हमको तेरी कसम। सोचता हूँ परिंदे क्यों नहीं आते, परिंदे क्यों नहीं आते, कंकर क्यों नहीं गिराते। देखता हूँ गोली चलती है, चलाने वाले के मुंह से आवाज आती है ला इलाहा इल्लल्लाह। गोली जिस्म के आर पार होती है, मरने वाले के मुंह से सदा आती है ला इलाहा। पुरसकून जदोजहद आजादी की भरपूर तलकीन करती है ताकि दूसरे मुसलमान भाइयों को अजियत ना पहुंचे, और PNP हर कश्मीरी के सीने में आजादी जदोजहद अखलास और मोहब्बत का पैगाम पहुंचाने में सर फहरिस्त है। और अब मैं JKPNP से जुड़ी एक कड़ी जनरल सेक्रेटरी नार यूनिट नवीद राजा को अपने इजहार करने के लिए तशरीफ लाते हैं। रखेगी कब तक, कभी तो आगाज से बात होगा, जिन्होंने उजाड़ डाली है बस्तियां कभी तो उनका हिसाब होगा। सकूते सराह में बसने वालों, नई ऋतु के मजाज को समझो, आज का दिन सरगोन से गुजरा कर का मौसम खराब होगा। पारा पारा गलाम देश के गलाम सिपाहियों, आज का ये जलसा ये बेहतरीन एक अरसे के बाद नारा कर नार में सूरज के इंकलाब के नारे लगेंगे। अगर इंकलाब का वक्त आया तो मेरी दस्ती माँ कैसे को इंकलाब का साई कहा जाएगा। दोस्तों मेरा कश्मीर जन्नत नसीब इस वक्त जिस साल भी साजू में था, इस लिहाज से वाकई नाजुक दौर में दाखिल हो चुका है। लेकिन दोस्तों PNP की तारीफ और इस सूरत सिपाहियों की कमिटमेंट आज की लाशा नहीं होने देगी।
और ना होने देंगे। हम समझदारों के खिलाफ थे और रखेंगे, हम अरगासम के खिलाफ थे और रखेंगे, हम समाज के खिलाफ थे और रखेंगे, हम हिंदुस्तान के खिलाफ थे और रखेंगे, हम पाकिस्तान की पॉलिसियों के खिलाफ थे और रखेंगे। तो बैरून के लम्हे में, तो बैरून के लहजे में मुझसे बात न कर, हम बहुत पागल हैं जो गदाओं से भी उलझ जाते हैं। आजादी जमहूरियत फजावाद। चश्मे फलक ने उनसे जन्नू का नजराना, तारीख ने उनसे खून का अभियाना मांगा। जहां किसी भी खुरियत के शुगुफ्ता नुगुफ्ता दिन तलब किए गए, वहां पर अजीज तू और मसीद तू के सूरज गर्माए गए। जहां किसी गैर के तसल्लत को हवा दी गई, वहां जुल्म और सतम के पैरादारों को उभारा गया। ये सच है और हम मानते हैं, आजादी राहत और सुकून के चिरागों से नहीं बल्कि आग और खून के फवारों से हासिल की जाती है। हुर्रियत, निजात, मसरत और खुशी की कहानियों से नहीं बल्कि सूली पे चढ़ती हुई जवानियों से हासिल होती है। गैरों के तसल्लत से निजात और आराम के गुलाबों से नहीं बल्कि गर्म जोशी के शबाबों से मांगी जाती है। और इसीलिए शायर ने क्या ही खूब कहा है, ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। अहलियाने नार, मेरे वतन के अजीज और अजीम नौजवानों, आज आपने नार में हमें मधु करके पार्टी प्रोग्राम जो मनकद किया है, उस पर मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। नौजवानों, देखना इस बात को है कि हमारा जिंदगी का मकसद क्या है, हम चाहते क्या हैं और जो चाहते हैं उसके लिए हमने कौन सा रास्ता इख्तियार किया है। मेरे नजदीक तो सिर्फ दो ही रास्ते हैं, एक ये है कि आपने अगर इंफरादी तौर पर अपने जिंदगी के हालात से इत्तेफाक करना है तो उसके लिए रास्ता आपका रवायती पार्टियों ने दे रखा है, जिसे देखते देखते आज 65 साल हो चुके हैं। मेरे ख्याल में इन 65 सालों में जिंदगी के वो हालात मुझे नजर नहीं आ रहे, ना लोगों के रहन सहन के हवाले से, न खाने पीने के हवाले से, न चलने फिरने के हवाले से, न जिंदगी की बाकी सहूलियात जो है वो हमें मयसर है, जो दुनिया में एक तरक्की याफ्ता कौम और एक इनकलाबी रियासतों में जो इंसानों को मयसर है। तो अगर आपने आगे भी ऐसे ही हालात में रहना है तो बड़ी अच्छी बात है कि आप बटे रहें बरादरियों में, आप बटे रहें फिरकावारियत में और अपनी इस इजाजत नवाज जिंदगी के साथ एक लंबे अरसे तक इत्तेफाक करते रहे। तो ये सदियों से जो है वो हम देख रहे हैं, 64-65 साल मेरी उम्र भी हो चुकी है, हम देख रहे हैं। एक रास्ता ये है जो मैंने बताया है, एक रास्ता वो है जो फितरत की देन है, जिसे हमारे खित्ते में हमारे अजीम रहनुमा ने फिर कुर्बान अली खान ने जो हमें रास्ता दिया है, उसने ये कहा है कि यह सदमी उन लोगों की है जो इस पर मेहनत करता है, जिससे आज ये दुनिया, जिससे आज ये हमारा मुल्क जिस सतह पर किसने तरक्की की है उसकी मेहनत पर है। जब तक उसकी मेहनत
تو اسے صلہ نہیں ملے گا جب تک اسے اس ملک کے اندر اس کو حصے دار آپ نہیں بنائیں گے اقتدار میں اور معیشت میں آپ کبھی ترقی نہیں کر سکتے یہ آپ کی خواہشیں تو ہو سکتی ہیں لیکن آپ کی زندگی نہیں بدل سکتی اگر بدلنا چاہتے ہو تو پھر آپ کو ہمارے ساتھ چلنا ہوگا ہمارے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا ہمارے ساتھ لڑنا ہوگا ہمارے ساتھ مرنا ہوگا ہمارے ساتھ وہ مقصد حاصل کرنا ہوگا جو آپ کی زندگی میں نہ لوڈ شیڈنگ آئے گی نہ علاج کی سہولیات سے جو ہے وہ میرے ریاست کے لوگ جو ہیں وہ میرے ملک کے لوگ جو ہے وہ محروم ہوں گے نہ نوجوان تعلیم سے محروم ہوں گے نہ لوگ جو ہے وہ اس دہشت گردی جیسی یہ جو اقتدار پر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں جنہوں نے آلات یہ دے رکھے ہیں صرف اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے اپنی جاگیریں بچانے کے لیے اپنے بڑے بزنس بچانے کے لیے اپنی اس ریاست کی جو ہے وہ بات کرنے والے لوگ یہ جو ہیں یہ آپ کی جو ہے یہ اسی وقت بدلے گا جب آپ اس ریاست کا کریکٹر بدلیں گے آج یہ ریاست جاگیرداروں کی ہے یہ ریاست سرمایہ داروں کی ہے یہ عالمی سامراج کے دلالوں کی ہے یہ ان کے آگے نوکر چاکر جو مظفر آباد میں بیٹھے ہیں یہ ان کی ہے اس ریاست کے کردار کو آپ نے بدلنا ہے اس ریاست کو آپ نے اپنی ریاست بنانا ہے وہ ریاست آپ کے لیے یہ ساری چیزیں جو میں نے بیان کی ہیں وہ آپ کو دے سکے گی تو اس کے علاوہ جو حالات جس سے ہم گزر رہے ہیں اس کی آپ بھی نشاندہی کر سکتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ ہمارے راؤ رسل کے تمام حالات جو ہیں یہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہیں یہ سڑکوں کی حالت یہ لوگوں کی روزگار کی حالت یہ ساری ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ اس کے پیچھے جو ہے وہ اصل بیماری کیا ہے وہ بیماری سرے سے جو میں نے بیان کی ہے یہ ریاست چند لوگوں کی ریاست ہے کہنا میں یہ پرسوں لاہور میں وہ ہوا ہے وہ کہتا ہے طاہر القادری کہ سیاست نہیں ریاست بچاؤ دیکھو کہ یہ لفظوں کا کتنا ہیر پھیر ہے سیاست نہیں ریاست بچاؤ تو ریاست کس ریاست کی وہ بات کرتا ہے اس کی اس نے وضاحت تو نہیں کی جاگیرداروں کی ریاست کی وہ تفس کی بات کرتا ہے سرمایہ داروں کی ریاست کا وہ تفس جاتا ہے جو عالمی سامراج کی دلال ریاست ہے اس کو وہ بچانے کی بات کرتا ہے تو ایسی ریاست کے ساتھ تو ہماری جنگ ہے تم کس ریاست کی بچاؤ کی بات کر رہے ہو تو یہ دوستو یہ آپ کو سمجھنا ہوگا کہ ہم نے اس حالات سے کیسے نکلنا ہے اور جب تک آپ اس حالات سے ٹکرائیں گے نہیں آپ زندگی کی کوئی میں سمجھتا ہوں کہ سہولیات آپ کی خواہش تو رہ سکتی ہے سردار سکندر یاد کا ساتھ دینے میں آپ کا سکندر اور عتیق کے ساتھ اپنا ساتھ دینے میں چودھری مجید اور دیگر لوگوں کے ساتھ جو ہے یہ ساتھ دینے میں یہ آپ کی خواہشیں ہو سکتی ہیں اس سے آپ کی زندگی نہیں بدل سکتی چاہے اس کے لیے آپ اور ایک صدی انتظار کر لیں تو میں اسی الفاظ کے ساتھ کیونکہ باقی دوستوں نے بھی اپنی باتیں کرنی ہیں تو پھر میں آپ کو جو ہے وہ پھر دوبارہ اس بات پر کچھ ہمدرد مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے ہمیں یہاں بات کرنے کا موقع فراہم کیا ہے بہت شکریہ سامعین محترم 1949 میں چائنا میں ماؤ زے تنگ کی وسادت سے ایک انقلاب آیا اور 1960 میں ایک تباہ کن زلزلہ اس دارالحکومت میں آیا اور کہا جاتا ہے سینکڑوں نہیں ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں جانوں کا ضیاع ہوا ہے چائنا ابھی نیا نیا دنیا کے نقشے پہ ابھرا تھا تو بتاتے ہیں کہ تمام ممالک نے اسے امداد کی پیشکش کی اس نے یہ بات کہہ کے ٹھکرا دی کہ میرے ملک کا ہر نوجوان ہر شخص دو دو اینٹیں اور ایک بالٹی بجری کی لائے گا اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس چائنا نے اسے کئی گنا بڑا شہر بنایا اور وہ کی جب مسالے دیتے ہیں
तो हमारा सर फखर से बुलंद हो जाता है। जब ये बात अपने खित्ते में देखता हूँ तो मेरा सर शर्म से झुक जाता है। फिर मेरा अली मकाम, फिर मेरा जलता नशे मन मुझसे सवाल करता है, फिर मेरा जलता नशे मन मुझसे चीख चीख कर पूछता है। मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो सब दिलों के भेद जानता है। कुछ तेरे शहर का मौसम मिराज का माया, और कुछ मेरी मिट्टी में बगावत भी बहुत थी। कुछ तेरे शहर का मौसम रास कम आया, कुछ मेरी मिट्टी में बगावत बहुत थी। खुश आए तुझे शहरे मुनाफत अमीरी, क्योंकि हम लोगों को सच कहने की आदत भी बहुत थी। मैं सबसे पहले जितने इस खिते या मोजा नार से मेरे नौजवान इस टीएनपी में शामिल हुए हैं या जिन्होंने ये फंक्शन अरेंज किया है, मैं सबसे पहले उनको मुबारकबाद पेश करता हूं। क्योंकि मेरे नौजवानों, आपने उस पार्टी का तयन किया है, आपने वो पार्टी ज्वाइन की है जो सही और असल वारिस इस खित्ते की, जम्मू कश्मीर की असल वारिस है, जिसके तहत जनाब बैरिस्टर कुर्बान अली मरहूम थे। हम आज बड़े फखर से ये बात कहेंगे कि हमने आज ये जो नाम नहाद लीडर वो पार पाकिस्तान के ऐवानों में बैठे हैं, उनके नौकर जो यहाँ मुजफ्फराबाद के ऐवानों में बैठे हैं, ये आज हमने वो बातें कहते हुए सुना जो हमारे कायद मोहतरम ने 20 या 30 साल पहले कही थी। जिस तरह केशव मैत्रो साहब ने बात की कि आप ये कौम, इस खित्ते की कौम या उस पार खित्ते की कौम इस तलाश में है, ऐसे शख्स की तलाश में है जो सही मायनों में इंकलाब ला सके, क्योंकि इस कौम की अब इंकलाब ही जरूरत है। तो मेरे दोस्तों अजीजों, ये बेड़ा आपने उठाना है, क्योंकि कोई भी तारीख नौजवानों की शौरी और सरगर्म शिरकत के बगैर कामयाब नहीं होती। मेरे दोस्तों, सबसे पहले आपने ये जहाद अपने घर से शुरू करना है। सबसे पहले ये इंकलाब का पैगाम और मेरे कायद बैरिस्टर कुर्बान का पैगाम आपने अपने घर से शुरू करना है, अपने घर वालों को सुनाना है। और जब आप अपने बुजुर्गों से डिस्कशन करेंगे, अपने बच्चों से ये डिस्कशन करेंगे और अपने अजीजों से ये डिस्कशन करेंगे और उनको इंकलाब का रास्ता बताएंगे, तो फिर हर घर से इंकलाब का नारा बुलंद होगा और इस हमारे खित्ते में इंकलाब आएगा। मेरे दोस्तों, मैं थोड़ी सी मौजूदा माशरे की बात करना चाहता हूं, जो इस खित्ते में या उस पार खित्ते में या वो जो हमारा पड़ोसी हिंदुस्तान है उसमें ये जो माशरा बना हुआ है, ये जो सिस्टम बना हुआ है, मैं इस सिस्टम की थोड़ी बात करना चाहता हूँ, थोड़ी वजाहत करना चाहता हूँ। मेरे दोस्तों, अजीजों, मेरे बुजुर्गों, जब ये इलेक्शन, ये जो नाम नहाद इलेक्शन का ढोंग रचाया जाता है, जब ये इलेक्शन करीब आते हैं, तो ये जो मुजफ्फराबाद के आनों में उन जगीरदारों के नौकर बैठे हुए हैं, ये हर घर घर जाते हैं, हर बंदे के पास जाते हैं और बड़ी बड़ी झूठी बातें करते हैं और सरसब्ज बाग लोगों को दिखाते हैं। ये मेरी सादा लोग कौम, कश्मीरी कौम उनके उस नशे में आ जाती है। जब वो इलेक्शन जीतकारी मैदानों में जाते हैं, अपनी अपनी वजारतें लेते हैं, तो आपको भूल जाते हैं, इस कौम को भूल जाते हैं। उन्हें ये याद नहीं होता कि इस खित्ते में या इस कौम की क्या जरूरत है। और मेरे दोस्तों, जिंदा कौम वो है जो अपनी सलावत और अपनी जबान पे फख्र करती है, वो कौमें जिंदा होती हैं।
और ये जो नाम नहाद लीडर है, ये मैं मौजूदा सेटअप की बात करता हूँ, उससे पहले भी यही होता रहा है। आपके 25 से आपकी एक एक 25 से ये वनों में जाते हैं और लड़ पैदा इनकी सियासत पे कि जो जो जहां जाकर इस कश्मीरी कौम का सौदा करते हैं और उस पार खत्ते में जाकर जो मौजूदा सेटअप चल रहा है वहां फारियाब नागपुर है गोरे थे उसके कदमों में बैठ जाते हैं। ऐसे नामनहाद लीडर या ऐसे नामनहाद कश्मीरियों पे मैं लड़ पैदा हूं। मेरे नौजवानों, अब वो वक्त आ गया है इंकलाब का और आपने ही वो इंकलाब लाना है। मैं बड़ा फख्र महसूस करता हूँ कि आज इस पंडाल में बेशुमार हमारे बुजुर्ग, हमारे नौजवान, हमारे अजीज बैठे हुए हैं हमारी बातें सुनने के लिए। असल राजा दुर्गा साहब, आपको वो वक्त याद होगा जब इस नजरिए की बुनियाद इस खत्ते में मैं और मेरे चंद दोस्तों ने रखी, हमने सुर्ख पर्चे उठाया। हमारे अबदाद को ये कहा गया कि ये बगावत कर रहे हैं, इन्हें जेलों में बंद किया जाएगा, ये कोड़े मारे जाएंगे। बेशुमार साक्षियां हमारे खराब हुई हैं, हमने उन साक्षियों का मुकाबला किया है। आज तो मैं फख्र से ये कह सकता हूँ कि उस हमारे नजरिए की अकासी करते हुए इस मोदिया के, इस खिते के, इस गांव के हर घर घर में बच्चा और हर शख्स को बात करता है। फिर वहाँ पे उस पार खिते में वो आप लोग समझ गए हैं, ये जो जाली सियासतदान है, ये जो लुटेरे बैठे हुए हैं सरदारी की शक्ल में, वो समझ गए हैं कि ये कौम क्या जाती है, ये कौम सही मायनों में आजादी जाती है। मेरे दोस्तों, आज वो भी इस चीज का मैंने पहले अर्ज कर दिया कि हमें फख्र है जो बैरिस्टर साहब ने 30 साल पहले बातें कही थी, आज तारिक कादरी साहब बात कर रहे हैं, इमरान खान बड़े बड़े मजमे लगा के बातें कर रहा है, नवाज शरीफ कर रहा है, आसिफ जरदारी कर रहा है, मगर ये सब झूठ है, सब फ्रॉड है। ये अमेरिका के गुलाम है, इन्हें सिर्फ अपनी कुर्सी से प्यार है, इन्हें ना इस मुल्क से, ना इस खत्ते से, ना इस कौम से प्यार है। मेरे दोस्तों, मेरा ख्याल है ये मेरी बातें आप बाखूबी और आदमी समझ रहा होगा, नजीन और बच्चा समझ रहा होगा। ये जो खत्ता है जम्मू कश्मीर, ये हमारे आवाज ने खून देकर इसे आजाद करवाया, उनका खून इन सड़कों में, इन चौराहों में कराया गया। मेरे दोस्तों, इस खत्ते में ये जो बड़े बड़े दरिया गुजर रहे हैं, ये जो पानी गुजर रहे हैं, इस पे सिर्फ और सिर्फ हक है तो इस कश्मीरी कौम का है। आप मंगला डैम देख लें, एक दफा वहां पे वो मंगला डैम उन्होंने बांधा, हमारे आबादात की कब्रों पे पानी फिरा, फिर उसके बाद उन्होंने आप रेजिंग का ये डोर रचाया, हमारे आबादात की कब्रें डूबी हुई हैं, उसमें से जो बिजली पैदा होती है, वो जो पार वहां पे वो जो बैठे हुए हैं लोग, वो अपनी अयाशियों के लिए इसको बेच रहे हैं, जो जहां बैठे हुए हैं वो पार अपने पुल को बेच रहे हैं, जबकि इस पे असल आखिर कश्मीरियों का है। सबसे पहले तो आप देख रहे हैं, गर्मी हो या सर्दी, ये दिन और रात अंधेरे में डूबे हुए हैं, लोड शेडिंग के हिसाब में हमें मतलब किया हुआ है इन लोगों ने, और इस तमीर, इस खत्ते या पार खत्ते की तमीर और तरक्की के लिए, मैं इस खत्ते की बात करता हूँ, तमीर और तरक्की के लिए एक महीने का बजट मंगला डैम की बिजली का मिल जाए तो ये जो खत्ता है ये समाप्त हो सकता है, मगर ये उनके नौकर, ये अपने माल, अपनी कोठियां इस्लामाबाद, कराची और लाहौर में तमीर करते हैं, बड़ी बड़ी लैंड क्रूजर गाड़ियां रखी हुई हैं इन्होंने, बड़े बड़े काफले यहाँ से गुजर जाते हैं, उनको ये भी इस कौम पे कोई तरस नहीं आता। इसलिए मेरे अजीजो, आप ये ना देखो कि आपको अपना हक मांगने से नहीं मिलेगा, आप अपना हक छीन के लेंगे इनसे। तो मैं इन नौजवानों को दोबारा खुशामदीद कहता हूँ और मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने सही उस रास्ते का तय किया है, मगर ये थोड़ा कठिन रास्ता है, थोड़ा मुश्किल जरूर है,
جس طرح کے شاعر کا شعر ہے کہ کچھ اونج بھی راما اوکھیا سن کچھ گھر وچ راما دے بوگ بھی سن کچھ شہر دے لوک ظالم سن کچھ سانو مرن دے شوق بھی سن میرے دوستو یہ رستہ تھوڑا کٹن ہے کیونکہ آپ کے خلاف بھی بڑی سازشیں ہوں گی یہ بڑے جو پروپیگنڈے بنے گئے مگر آپ نے اپنا راستے کا جو تعین کیا یہ صحیح راستہ ہے صحیح منزل کی طرف یہی راستہ جاتا ہے آپ نے یہ اپنا راستہ نہیں بٹنا اور انشاءاللہ کامیابی آپ کی ہوگی یہ جو وقتی یہاں پہ یہ جو جعلی لیڈر بنے ہوئے ہیں کشمیری قوم کے جعلی لیڈر بنے ہوئے ہیں یہ بھاگ جائیں گے اور انشاءاللہ انشاءاللہ تم نوجوانوں کی مدد سے ان کو بگا کر اللہ سے پار اور مدا سے پار کر کے جائیں گے تو میں اس شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا گلستان کو جب لو کی ضرورت پڑی تو سب سے پہلے گردن ہماری کٹی گلستان کو جب لو کی ضرورت پڑی تو سب سے پہلے گردن ہماری کٹی پھر بھی کہتے ہیں یہ اہل چمن یہ چمن تمہارا نہیں ہمارا ہے بس اظہار تو کر جائے گا ٹپکے گا لہو میرا جے کے پی ایم پی میں جب آنکھ کھولی تو ظلم و ستم کی کھولی دیکھی سانس لی تو آہے نصیب ہوئی بھوک لگی تو ٹھوکریں کھائیں پیاس لگی تو تلخیاں پی جے کے پی این پی نے جب قدم رکھے تو ظلم و جبر کے پہاڑ ٹوٹ پڑے قدم اٹھائے تو صدیوں کی غلامی کنواں گراں بن کے کھڑی ہو گئی ان سمت مخالف کے باوجود جے کے پی این پی نے حوصلہ نہ ہارا دامن ہمت ہاتھ سے چھوٹنے نہ دیا اور جرات کا ہتھیار ٹوٹنے نہ دیا کیونکہ پی این پی یہ جانتی ہے جس خطہ میں محمود غزنوی نے حملہ کیا تو شکست و ندیت کا سامنا کرنا پڑا شاہ جہاں نے جب میری آنکھ سے دیکھا تو زلزت اس کا مقدر ٹھہری وہ خطہ قدرت کا عطیہ ہی ہو سکتا ہے پر قدرت اپنے عطیے اپنی حفاظت میں رکھتی ہے ایسا خطہ جسے جہانگیر بھی جنت نظیر سے کہنے سے نہ رک سکا اور اسی لیے شاعری کا خوب کہتا ہے یاران محفل کہتے ہیں کشمیر ہے جنت جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی اور میں اسٹیج پہ نقشہ کے لیے دعوت دیتا ہوں کرٹا سے تشریف لانے والے مرزا شوکر پلیز کم ود بگ ہینڈز رسول کریم مبارک فاؤز باللہ من الشیطان الرجیم آج کے اس پنڈال میں تشریف فرما نوجوانوں اور بیرپور سے آئے ہوئے مہمان گرامی السلام علیکم بات کر رہے ہیں تو بہت لمبی ہو جائے گی کیونکہ کچھ مہمان یا موجود ہیں ہم نے ان کو سننا ہے مختصراً جے کے پی این پی جے کے پی این پی نے جس راستے کا انتخاب کیا ہے کشمیریوں کا اصل راستہ ہی یہی ہے نوجوانوں پچھلی اگر 65 سال کی تاریخ دیکھی جائے تو مختلف ذہنوں کے لوگوں نے
हमें हमेशा दाव पे ही लगाया है। तो मेरे ख्याल में ये हमारी तीसरी जो नस्ल है ये भी जवान हो रही है। हमें अब होश के नाखून लेने चाहिए और इन मक्कार और जालिमों के पंजों से निकलना होगा। मैं यही कहता हूं कि अगर हमने आजादी लेनी है तो जेके पीएनपी का साथ दें और ये जो सुर्ख परचम है इसको उठाएं और इंकलाब लाएं। इंकलाब के बाद ही जाके आजादी मिलती है, ना कि हम भक्ति सुकून के लिए गाड़ियां और ये जो चीजें हैं ये अपनी आसाइश के लिए खरीदें और हम कहेंगे कि ये हमारी आने वाली जो नस्ल है वो भी इसी तरह खुशहाल रहेगी। ये नहीं हो सकता। आज यहाँ जो आप लोग इतनी इतनी बड़ी बिल्डिंगें देख रहे हैं ये दयाल या गैर में हमारे जो भाई गए हुए हैं, कोई सऊदी अरब रोजगार के लिए गया है, कोई इंग्लैंड में गया है, उन्होंने पैसा कमा के यहाँ हमें भेजा तो हमने ये बिल्डिंगें बनाई। लेकिन ये देखें कि जो पैसा वो भेज रहे हैं वो सारा पाकिस्तान टैक्स में लेके जा रहा है। अगर बात करें तो फिर तो बहुत लंबी है, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि सामने लंबी है। ये हमारे बिजली के बिल देखें, ये टैक्स लेके पाकिस्तान को दे रहे हैं तो कश्मीरियों को क्या मिल रहा है? बर्बादी, ख्वारी, जिल्लत। तो मैं ये कहता हूँ कि इंकलाब की तरफ बढ़े और पीएनपी का साथ दें। इंशाल्लाह जहाँ हमारी जरूरत होगी हम भी इनका साथ देंगे। मैं इसी पे इजाजत चाहता हूँ। सामीन मोहतरम, आज हमारे साथ प्रोफेसर बोकला दानश्वर लोग बैठे हुए हैं। मैं इन लोगों की वसादत से वज़ीरे आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद और राजा फारूक हैदर से उज़ेर अपील करते हैं कि कश्मीर में रहने वालों के लिए शिक इल्हाक पाकिस्तान खत्म की जाए, क्योंकि हम 65 साल तारीख की खातर कश्मीर की 400 साल तारीख को मसख नहीं कर सकते। बराली मकाम, अगर हम इल्हाक पाकिस्तान क्यों करें उस मुल्क के साथ इल्हाक जहां आवस के पुजारी स्याह रातों में सफेद जिस्मों का जीवन क्या करते हैं। आओ